घने और हरे भरे जंगल का नाम था नीलवन। यह जंगल अपनी सुंदरता और शांति के लिए जाना जाता था। चारों तरफ ऊंचे पेड़, बहती नदियां, रंग बिरंगे पक्षी और रात में चमकते जुगनू इस जंगल को जादुई बना देते थे। नीलवन में सभी जानवर मिल जुलकर रहते थे, क्योंकि जंगल की रखवाली करने वाले चार खास दोस्त हमेशा सतर्क रहते थे। ये चार दोस्त थे: वीरू शेर, जंगल का साहसी और ताकतवर रक्षक; गोलू हाथी, शांत स्वभाव वाला लेकिन जरूरत पड़ने पर पहाड़ जैसी ताकत दिखाने वाला; टिंकू बंदर, फुर्तीला, समझदार और मजाकिया; और चौथा था भोला गधा, जिसे सब कम समझते थे लेकिन वह बहुत समझदार और दूर की सोच रखने वाला था। चारों की दोस्ती सच्ची थी। वे रोज सुबह नदी किनारे मिलते, जंगल की बातें करते और हर जानवर की मदद के लिए तैयार रहते। एक रात नीलवन में कुछ अजीब हुआ। हवा तेज चलने लगी, पेड़ों की पत्तियां डरावनी आवाज करने लगीं और पक्षी बिना वजह चिल्लाने लगे। भोला गधा बेचैन हो गया। आज जंगल कुछ अलग लग रहा। वीरू ने इधर उधर देखा। हाँ, मुझे भी खतरे की गंध आ रही है। अगली सुबह एक ज़ेब्रा घबराया हुआ दौड़ता आया। उसकी सांस तेज चल रही थी। उत्तर वाले जंगल में कोई डरावनी चीज है। कई जानवर गायब हो रहे हैं। यह सुनते ही चारों दोस्त सतर्क हो गए। वीरू शेर ने कहा, अगर कोई हमारे जंगल को नुकसान पहुंचा रहा है तो हमें सच्चाई जाननी होगी। गोलू ने सिर हिलाया। हम सब साथ चलेंगे। टिंकू उछलते हुए बोला। चलो थोड़ा रोमांच हो जाए। भोला गधा गंभीर आवाज में बोला। ध्यान रखना दोस्तों, खतरा दिखने से ज्यादा पास हो सकता है। चारों उत्तर दिशा की ओर बढ़ चले, जहां जंगल और भी घना, अंधेरा और डरावना हो जाता था। रास्ते में टूटे पेड़, अजीब पंजों के निशान और जमीन पर घसीटने के निशान दिखे। चारों के दिल जोर जोर से धड़कने लगे। शाम होते ही चारों एक पुराने बरगद के पेड़ के नीचे रुके। तभी सर सर झाड़ियों में हलचल हुई। टिंकू फुर्ती से पेड़ पर चढ़ गया। गोलू ने जमीन पर पैर पटका। वीरू ने दहाड़ लगाई। भोला गधा ध्यान से चारों ओर देखने लगा, लेकिन वहां कुछ नहीं था सिवाय खामोशी के। सुबह होते ही चारों ने एक गुफा के पास कई जानवरों को बांधा हुआ देखा। तभी सामने आया एक भेड़िया। उसकी आंखों में लालच और चालाकी साफ दिख रही थी। भेड़िया हंसकर बोला, ये जंगल अब मेरा होगा। मैं यहाँ राज करूंगा। तू अकेला इतना बड़ा काम नहीं कर सकता। भेड़िया चौंका। उसने माना कि वह इंसानी शिकारियों के साथ मिलकर जंगल पर कब्जा करना चाहता था। वीरू ने भेड़िया का सामना किया। गोलू ने जोर से चिंघाड़ कर जंगल हिला दिया। टिंकू पेड़ों से कूद कूद कर भेड़िए को उलझाने लगा, और भोला गधा, जिसे कोई कमजोर समझता था, उसने अपनी अक्ल से शिकारियों का रास्ता बंद कर दिया। जानवरों में हिम्मत आ गई। सभी एकजुट हो गए। भेड़िया डर गया और भाग खड़ा हुआ। शिकारी भी जंगल छोड़कर भाग गए। नीलवन फिर से शांत और सुरक्षित हो गया। सभी जानवर खुश थे। चारों दोस्तों को जंगल का रक्षक कहा जाने लगा। टिंकू हंसते हुए बोला, देखा, बिना डरे जीत गए। भोला गधा मुस्कराया। कभी किसी को कम मत समझना। वीरू ने गर्व से कहा, जब तक दोस्ती है, जंगल सुरक्षित है।